टॉम, तुम्हें क्या लगा तुम बिना अलविदा कहे चले जाओगे? मैं हमेशा कहता था कि मैं अपनी जिंदगी की हर एक पल का मजा उठाना चाहता हूं, और मैं सोचता हूं इसी वजह से हम भाई हैं, क्योंकि तुम भी यही सोचते हो। ये कार तुम्हारे लिए, मेरे लिए। ये सरकारी हुक्म है, तुम सब आजाद हो। ओम स्वीट होम।